ना, ये कोई फिल्म का सीन नहीं था। ये भुवनेश्वर की हकीकत थी। 27 जुलाई 2024 भुवनेश्वर के लिंगराज स्टेशन पर दिल दहला देने वाला हादसा होते होते बचा। 4 ट्रेनें एक ही ट्रैक पर आती दिखीं। पहले से एक ट्रेन ट्रैक पर रुकी हुई थी और 3 और धीरे-धीरे उसके पीछे आती देखी गईं। खुशकिस्मती से कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ। इस घटना से थोड़ी देर पहले ही एक मालगाड़ी के 2 डिब्बे पटरी से उतर गए थे। शुक्र है, इस हादसे में भी कोई हताहत नहीं हुआ। अधिकारी अब उन हालात की जांच कर रहे हैं जिनकी वजह से ये दोनों हादसे हुए। ये घटना रेलवे सुरक्षा को लेकर बड़ी चिंता पैदा कर रही है। भुवनेश्वर में एक बड़ा हादसा टल गया, लेकिन ये घटनाएं एक खतरे की घंटी हैं कि हमें रेलवे सुरक्षा को सबसे ऊपर रखना होगा।